हेलो फ्रेंड्स, इलेक्ट्रिकल चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आज मैं आपको जो फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन होती है, ठीक दोस्तों, उसको डायरेक्ट ऑन लोड हम कैसे चलाएं या ऑफ लोड हम उसको कैसे चलाएं, उसको डायरेक्ट टेस्टिंग हम कैसे करें बिना किसी वायरिंग के हम खोले झाले अब किस तरह से है जो हम टेस्टिंग करें। अक्सर होता है दोस्तों, हमने देखा है कि हम कस्टमर यहाँ पर जब वॉशिंग मशीन चेक करने जाते हैं तो बिल्कुल भी जो स्टार्ट नहीं होती है, बिल्कुल भी रन नहीं होती है। अगर वो बिल्कुल भी चालू नहीं होती है, अगर उसका लीड वायर सही है तो हम उसको कैसे चेक करें उसका मैकेनिज्म जाम है या फ्री है, मैकेनिज्म काम कर रहा है नहीं कर रहा है, उसकी मोटर चालू है या नहीं है, उसका कैपेसिटर सही है नहीं है। हम पीसीबी को किसी भी फॉल्ट है दोस्तों, मैंने पीसीबी को हटा दिया है। अब मैं आपको जो है मोटर डायरेक्ट टेस्ट करना बताऊंगा, इसके हम डायरेक्ट इसके अंदर कैसे चेक करें। इस तरह से मैं आपको दोस्तों बताना चाह रहा हूँ। ये हमारे पास एक सैमसंग की फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है, टॉप लोड, ठीक है दोस्तों, जिसकी स्पेसिफिकेशन इसके अंदर पीछे इसके अंदर दे रखी है। 300 वाट के अंदर मोटर लगी हुई है और 5.5 किलो की ये वॉशिंग मशीन है, ठीक तो इसके अंदर दोस्तों फॉल्ट तो पीसीबी के अंदर है, लेकिन मैं आपको ऑन लोड डायरेक्ट चेक करना इसके अंदर बता रहा हूँ। इसका हम कैसे चेक करें। तो देखिए दोस्तों, वॉश मोटर, ड्रेन मोटर और कैपेसिटर तीनों की वायरिंग लीड हो गई। ये जो हमारी सिंपली बाहर आ रही है, जो कि ऊपर जा रही है, ऊपर आते हुए दोस्तों हमें यहाँ पर ये जो इसके अंदर नज़र आ रही है, ठीक दोस्तों। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक कनेक्शन कपलिंग दिया हुआ है, जिसको हमें खोल के यहाँ से आपको जो हमें डायरेक्ट टेस्ट करना बताऊंगा। अगर सैमसंग की वॉशिंग मशीन है तो आप किस तरह से इसको चेक करें। सिंपली आपको दोस्तों कुछ नहीं करना, आपको ये जो दो पॉइंट दिए हुए हैं आपको ये दबा के ये आपको खोलना, जिससे आपकी लीड वायर जो है बाहर आ जाएगी। अब हमारे दोस्तों सामने ये जो लीड वायर आपको दोस्तों नजर आ रही है, इसी के अंदर हम सब कुछ टेस्ट कर लेंगे। हम स्पिन टप भी चला लेंगे और मशीन एंटी क्लॉकवाइज दोनों चला लेंगे। एक ड्रेन मोटर में जा रहा है, एक मोटर में जा रहा है, ठीक है दोस्तों। कॉमन वायर हमारा वाइट हुआ, ये जो है हमारा ब्लू कलर का वायर और रेड कलर वायर जो है हमारा कैपेसिटर और मोटर को क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज घुमाने काम आता है। और ये जो ब्लैक वायर है वो हमारा ड्रेन मोटर का हाफ वायर है, ठीक है दोस्तों। ये हमारा ड्रेन मोटर का हाफ वायर है और ये हमारे मोटर के वायर। अब आइए दोस्तों मैं आपको टेस्ट करना बताता हूँ कि हम किस तरह से इस मशीन को है जो चेक करें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब हमारी जो कपलिंग है इसके अंदर मेन ये जो वाइट कलर जो है वो हमारा कॉमन है। दो ये जो है क्लॉक एंटी क्लॉक वो हमारा जो है मोटर का ड्रेन मोटर का हाफ वायर है। अब सिंपल इसके अंदर वायर अटैच करेंगे और आपको मैं चला के दिखाऊंगा हम डायरेक्ट को कैसे टेस्ट करें। ये आपको एक जो वाइट वायर है उसके अंदर आपको ये जो कॉमन वायर है वो एक वायर हमें इसके अंदर अटैच कर देना है, ठीक है दोस्तों। एक बार हमने इसका अटैच कर दिया है। अब दूसरा वायर हम इस तरफ टच करके चला करके देखेंगे हमारी मशीन जो है चलती है या नहीं चलती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे मेरे हाथ में अब 220 AC वोल्ट की सप्लाई है। अब मैं एक वायर मैंने कॉमन में लगा दिया है, दूसरा वायर मैं इसमें लगाता हूँ ब्लू वायर में, हमारी मशीन जो है चलती है या नहीं चलती है। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने मशीन को चालू कर दिया है। हमारी मशीन जो है अभी ये क्लॉकवाइज घूम रही थी। अब दूसरा वायर मैं दूसरी तरफ अटैच करता हूँ। ये देखो हमारी मशीन जो है चल रही है, इस तरह से हमारी मशीन जो है दोनों तरफ चल रही है। अब भाई दोस्तों मैं आपको जो है स्पिन टप चला के दिखाता हूँ, हो सकता है हमारा मैकेनिज्म काम कर रहा है नहीं कर रहा है, वो उसके अंदर पता चल जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमें सिंपली स्पिन टप चलाने के लिए सिंपली हमें एक वायर जो है कॉमन के अंदर लगाना ही है और दूसरा वायर जो है हमारे जो ड्रेन मोटर का हाफ ब्लैक वायर मैंने आपको बताया उसके अंदर जोड़ देना है, जिससे हो गए दोस्तों दोनों न्यूट्रल फेस नीचे की तरफ जाने से हमारी ड्रेन मोटर ऑन हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। और उसके बाद सिंपली आपको दोस्तों करना क्या है, आपको एक वायर जो है ब्लू वायर में टच करना है, जिससे हमारी मशीन जो है एंटी क्लॉकवाइज घूम जाएगी और हमारी मशीन जो है स्पिन मोड में आ जाएगी। इस तरह से हमारा जो है मैकेनिज्म चेक हो जाता है। तो लास्ट तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।